ठीक है राइट, 3ix इज द करंट सोर्स, ठीक है, यू कैन नॉट अप्लाई किरचॉफ वोल्टेज लॉ इन दिस लूप एंड इन दिस लूप, यू कैन नॉट, यू वोंट अप्लाई, बट समटाइम्स इट इज आस्क्ड कि सॉल्व बाय मैश मेथड और अप्लाई द कंसेप्ट ऑफ सुपर मैश, अप्लाई द कंसेप्ट ऑफ सुपर मैश, सुपर मैश, व्हाट इज सुपर मैश, समटाइम्स आपको क्वेश्चन आते हैं व्हाट इज सुपर मैश, व्हाट इज सुपर नोड, तो कॉम्बिनेशन ऑफ टू मैशेस, कॉम्बिनेशन ऑफ टू मैश, टू मैश और थ्री मैश इज कॉल्ड एज सुपर मैश, जैसे ये दोनों मैश को मिला के विच टू मैश, कंबाइनिंग विच टू मैश इज कॉल्ड एज सुपर मैश, गेटिंग माई पॉइंट, कंबाइनिंग मैश वन एंड मैश टू इज कॉल्ड एज सुपर मैश. You cannot apply Kirchhoff voltage law in this loop and in this loop. Of course, you can apply Kirchhoff voltage law in outer loop. Outer loop mein aap apply kar sakte. You can take one loop current as I1 and other loop current as I2. Okay? So I already told you, you cannot apply Kirchhoff voltage law in this loop because here to here voltage, I don't know. Or you don't know the voltage across this loop. Because this is current, not voltage. Similarly, you don't know voltage in this one. But you can apply Kirchhoff voltage law in outer loop. Okay, na? So come together for applying inner mesh is called as super mesh. Combining more than one meshes together, say 2, 3, 4, more than one mesh together. And writing Kirchhoff voltage law, that mesh is called as super mesh. That is what is called as a concept of super mesh. Is nothing new. Okay, starting you can just consider this. Okay, it is just a simple mesh. Only you are applying in the outer. So in your syllabus, you can see there is a concept of super mesh and super node. You understood? I hope so. Everybody understood the concept of super mesh. Combining one or more than one meshes together and writing Kirchhoff voltage law is nothing but now you can write a Kirchhoff voltage law in outer mesh. आपको क्या करना है, I1 and I2 निकालना है, then you have to find Ix. क्या लिख सकते हो? 15 plus minus 2I1. ठीक है, outer loop minus 25I2. Is equal to zero. One equation. Only one equation you can write. 15 minus 2i1 minus 25i2 is equal to zero. Unknown दो है तो आपको पहले i1 and i2 निकालना पड़ेगा. Second equation आप क्या लिखोगे? i2 is equal to ix. i2 is equal to ix. सबको दिख रहा है clearly? Just yes sir. Just see in the circuit diagram. Sir, Ix का concept is समझे sir. Yes. Kirchhoff voltage law is. Sir, वो Ix का concept नहीं समझा. Ix is equal to I2. Ix is equal to. नहीं sir, वो I3 Ix लिखा है ना, तो वो नहीं समझे. मैं वो बीच के ब्रांच में जो लिखा है 3ix. ओके ओके, देखो 3 दिस इज डिपेंडेंट सोर्स, दिस ब्रांच इज करंट डिपेंडेंट करंट सोर्स, करंट डिपेंडेंट करंट सोर्स मींस द वैल्यू ऑफ द करंट इज डिपेंडेंट ऑन करंट ऑन एनी अदर ब्रांच. तो कहने का मतलब है कि 25 ओम रेजिस्टेंस से जो करंट फ्लो हो रहा है, 25 ओम रेजिस्टेंस से जो करंट फ्लो हो रहा है, उस करंट से ये डिपेंडेंट है. करंट फ्लोइंग थ्रू 25 ओम रेजिस्टेंस, उस करंट से यहां अगर ix फ्लो रहा तो यहां 3x फ्लो रहा. सपोज यहां 1 एम्पीयर फ्लो होगा तो यहां 3 एम्पीयर फ्लो होगा, यहां 2 एम्पीयर फ्लो होगा तो यहां 6 एम्पीयर फ्लो होगा, यहां 3 एम्पीयर फ्लो होगा तो यहां 9 एम्पीयर फ्लो होगा. दिस इज द कांसेप्ट ऑफ डिपेंडेंसी. Dependent source means current dependent current source means current flowing through this, current coming from this current source
is dependent on current on some other branch. Maybe here. It is given in memory. Okay. I think now it is clear. This is a dependent source and this current is dependent on current in this branch. So IX, this IX and 3IX is given in memory. Okay, right? But now you understand this equation, you understood this equation, you understood. And what will be the I1 minus I2 is equal to 3IX. और आप लिख सकते हो 3IX is equal to I1 minus I2 is equal to 3IX. तीन इक्वेशन हो गए और आपके तीन अननोन है सॉल्व हो जाए. आपने बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ मैथमेटिक्स ऑलरेडी पढ़ लिए हैं. टू सॉल्व टू वेरिएबल्स टू इक्वेशन, थ्री वेरिएबल थ्री इक्वेशन. यहाँ पे I1 भी वेरिएबल है, I2 भी वेरिएबल है, IX भी वेरिएबल. इधर I1 I2 है, इधर IX है, इधर भी IX. थ्री इक्वेशन थ्री वेरिएबल. आपकी IX की वैल्यू 0 जो है वो आ जाएगी. ठीक है सर, वो किस पे डिपेंड रहेगी? वो गिवन रहेगा क्या? दिस इज ऑलवेज गिवन. डिपेंडेंट सोर्स के क्वेश्चन में गिवन रहेगा. सपोज यहाँ पे कभी कभी 3V1 गिवन हो जाएगा. 3V1 सपोज V1 वोल्टेज ऐसा है, ऐसा भी हो सकता है. This is current, voltage dependent current source. So this current is dependent on this voltage. ऐसा हो सकता है, ठीक है ना? V1 आ सकता है, V या I आ गया. In last class we already studied it is current dependent current source and voltage dependent voltage source, current dependent current source, voltage dependent current source. So two current source and two voltages. So dependent. Dependency is always given in numerical. Don't worry about it. So for today, I will forward some numericals based on this dependent source, one or two numericals. You do practice on this. Tomorrow we will go on studying some other how to solve problem based on Thevenin's theorem. और डिपेंडेंट सोर्स, तो हाउ टू सॉल्व क्वेश्चंस. डिपेंडेंट सोर्स में एक लाइन आप केयरफुली लिख लो, डिपेंडेंट सोर्सेस आर नॉट डी, हम डीएक्टिवेट नहीं कर सकते, उसको जीरो नहीं कर सकते. व्हेनेवर देयर इज अ डिपेंडेंट सोर्स इन सुपरपोजिशन थ्योरम, थेवेनिन थ्योरम, नॉर्टन थ्योरम और मैक्सिमम पावर थ्योरम, यू कैन नॉट डीएक्टिवेट इट. तो डीएक्टिवेट नहीं होगा तो आपका आरटीएच नहीं निकलेगा, वीटीएच नहीं निकलेगा. आपको आरटीएच एंड वीटीएच निकालने, आरटीएच निकालने में प्रॉब्लम हो, उसके प्रो न्यूमेरिकल्स भी हम देखेंगे. लेकिन आप डिपेंडेंट सोर्स के न्यूमेरिकल्स ट्राई टू सॉल्व मोर एंड मोर. एक बार डिपेंडेंट सोर्स आ गया मीन्स आपको सर्किट एनालिसिस आ गया, केवीएल एंड केसीएल आ गया. उसके बाद इफ यू आर एबल टू सॉल्व प्रॉब्लम बेस्ड ऑन डिपेंडेंट सोर्स मीन्स आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, यस वी अंडरस्टूड सर्किट. ठीक है, तो यू हैव टू वर्क हार्ड. ओके, और किसी को कोई डाउट है, कुछ प्रॉब्लम्स है, तो आप कभी भी कॉलेज आके पूछ सकते हो. ठीक है, यू कैन कम एनी टाइम. न्यूमेरिकल्स लिखना, इक्वेशंस लिखना, इक्वेशंस सॉल्व करना. 3x3 इक्वेशंस भी आप लिख सकते हो कैलकुलेटर में, 2x2 भी लिख सकते हो. वन क्वेश्चन, वन मोर क्वेश्चन आई एम गिविंग यू, आप उसको बना रहे. This is V1, it is 5V1. Find V1. सर क्लियर नहीं दिख रहा सर बोर्ड. दिखेगा थोड़ा सा केयरफुली. क्या V1 नहीं दिख रहा क्या? जो मैंने कौन सा पार्ट नहीं दिख रहा?
सर वो पहला वोल्ट कितना लिखा है वो दिख नहीं रहा. 25 वोल्ट. ठीक है. ये क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करो. ठीक है. 25 वोल्ट, 20 वोल्ट, 5 V1. तो दिस इज करंट सोर्स. ऑलवेज रिमेंबर दिस इज करंट सोर्स. तो वोल्टेज, बट इट इज डिपेंडेंट ऑन वोल्टेज सोर्स एंड दिस इज वोल्टेज. यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा उसका डायरेक्शन केयरफुली देख के करना. अगर किसी को कोई कंफ्यूजन है तो हम और एक बार सॉल्व कर सकते हैं. ठीक है. दिस इज करंट सोर्स डिपेंडेंट ऑन दिस वोल्टेज. यहां पे अगर आप करंट कोई ले रहे हो V1, यहां पे जो करंट जा रहा है V1 इज इक्वल टू क्या हो जाए VA-25. ठीक है. लेकिन ये ड्रॉप ऐसा ले रहा है 25 माइनस VA. V1 की वैल्यू क्या होगी 25 माइनस VA. अगर आप VA इज इक्वल कर दो तो VA-25 इज इक्वल टू V1. अगर करंट ऐसा जाता है तो ड्रॉप होता है ना, तो उल्टा ड्रॉप है, इसलिए V1 इज इक्वल टू 25 माइनस VA होता है. इसमें थोड़ा सा डायरेक्शन बहुत, यू हैव टू सी डायरेक्शन वेरी केयरफुली. ओके. आप इसको सॉल्व करो, हम नेक्स्ट क्लास में कल देखते हैं. ठीक है. और सम न्यूमेरिकल्स आई विल सेंड यू टूडे विद आंसर्स, उसको प्रैक्टिस करो. ठीक है. राइट. We'll see tomorrow. Okay. Anybody having any doubt, they are always welcome. कभी भी आप कॉलेज आके डिस्कस कर सकते हो. ओके. ओके. सर कौन से मेथड से सॉल्व करना है ये प्रॉब्लम? किरचॉफ करंट लॉ से करो. ओके. Tomorrow I will see. हाँ. Okay. We'll have class. Okay sir.